आज हमारे वर्कशॉप पे आई है टाटा हैरियर, जिसका कंप्लीट सस्पेंशन का वर्क चालू है, जिसके लोराम वगैरह कंप्लीट खत्म हो चुके थे, लोराम शॉकर वगैरह जो हम रिप्लेस कर रहे हैं ओएम मटेरियल के साथ। शॉकर वगैरह बाकी शोरूम वगैरह में क्या होता है, पूरा असेंबली चेंज हो जाता है टाटा का। हमारे पास क्या है, इसके शॉकर जो प्रॉपर मोनरो के ही आते हैं, कंपनी में मोनरो के ही रहते हैं, वो हम मोनरो स्टड के साथ चेंज कर रहे हैं, जो पूरा मतलब एकदम रीजनेबल रेट में, कॉस्ट कटिंग में। असेंबली 20,000 रुपए की है, जो हम स्टड ला रहे हैं 9,500-10,000 में, पूरा स्टड कंप्लीट सस्पेंशन का काम करके उनको 1 डे में कंप्लीट करके दे देंगे। ये क्या होगा, एक ही जगह, बीबीवाडी जॉनी बाई कार सस्पेंशन स्पेशलिस्ट।